सदियों के बाद डेरा श्री 180 संबंधा जी सचखंड जिला के महान महापुरुषों जलंधर पंजाब से इस स्थान की मूर्ति और गुरु रविदास महाराज के नाम से भव्य मूर्ति उसारी करवाई और आज गुरु रविदास महाराज जी का पवित्र परिवार सोने में करवाया जा रहा है। आज डेरा श्री 180 संबंधा जी सचखंड पंजाब के संचालक परम आदरणीय हजूर महाराज सतगुरु स्वामी निरंजन दास जी महाराज गुरु जी हर साल प्रदेश की तरह हर साल की तरह प्रदेश से बहुत बड़ी गिनती में संगत को लेकर काशी प्रदेश में गुरु रविदास महाराज जी का पवित्र जन्म स्थान पर महाराज जी संगत को लेकर आते हैं। आज महाराज जी बनारस स्टेशन पर पहुँचे हैं और वहाँ से संगत के द्वारा बहुत बढ़िया स्वागत किया गया और महाराज जी संगत के साथ गुरु रविदास महाराज जी के जन्म स्थान के लिए रवाना हुए। सभी संगत बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत काशी में हमारे रहकर गुरु रविदास जी महाराज जिन्होंने आज से 600 साल पहले गुरु रविदास महाराज जी ने इस स्थान पर जन्म लिया और ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण स्थान है क्योंकि हमारे रहकर हमारे गुरु इस स्थान पर रविदासी आए हुए हैं और हजारों की संख्या में आए हैं और आप स्टेशन की सुरक्षा में लगे हुए हैं उनके, तो उस पर किस तरह की व्यवस्था आपने किया है? जनपद पुलिस लगी हुई है, उनकी बसें हैं 40-42 के आसपास, उसमें ड्यूटियाँ लगी हैं उनको सुरक्षित जो है रविदास मंदिर तक ले जाने के लिए बसों में बैठ रहे हैं और उनको रविदास मंदिर ले जाया जाएगा। जी क्या रूट होगा, किस तरह से ले जाएगा? उनका रूट मोहन सराय होते हुए डाफी से फिर मंदिर के लिए। अभी कितना आए हुए कुछ आकलन? बेगमपुरा एक्सप्रेस से पूरी ट्रेन इनकी आई है, ये लोग जा रहे हैं। अभी तो आने का क्रम भी और भी ज़्यादा जगह अभी सूचना में जो लोग आएंगे सतनाम सतनाम बोले सोनर कहे शुक्र रविदास।